ਸਲੋਕ ਮਹਲਾ ਪੰਜਵਾਂ ਸੁਣ ਸੱਜਣ ਪ੍ਰੀਤਮ ਮੇਰਿਆ ਮੈਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਹੋ ਦਿਖਾਲ ਹੋਂ ਤਿਸ ਦੇਵਾਂ ਮਨ ਆਪਣਾ ਨਿਤ ਹਿਰਦੇ ਰੱਖਾਂ ਸਮਾਲ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ ਪੰਚਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਅੱਜ ਦਾ ਇਹ ਸੁੰਦਰ ਮੁੱਖ ਵਾਕ ਹੈ ਔਰ ਆਪ ਜੀ ਸਭ ਜਾਣਦੇ ਹੀ ਹੋ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਸਮਝ ਤੇ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਚੱਲਣਾ ਕਿੱਦਾਂ ਬੈਠਣਾ ਕਿੱਦਾਂ ਉੱਠਣਾ ਇਹ ਸਾਡੀ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤੀ ਹੈ ਇਹ ਸਾਡੀ ਬੜੀ ਸੌਭਾਗਯ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਮਾਰਗਦਰਸ਼ਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਦਿਸ਼ਾ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਚਾਹੇ ਅਸੀਂ ਦਿਸ਼ਾ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪਾਸੋਂ ਲਈਏ ਚਾਹੇ ਅਸੀਂ ਦਿਸ਼ਾ ਸ਼੍ਰੀ ਮੱਧ ਭਾਗਵਤ ਗੀਤਾ ਤੋਂ ਲਈਏ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਵੇਦਾਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਸ਼ਾਸਤਰਾਂ ਤੋਂ ਲਈਏ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦਿਸ਼ਾ ਆਪਣੀ ਲਈਏ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਚੱਲਣ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੈ ਆਪ ਜੀ ਸਭ ਨੂੰ ਇਹ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਦੁਨੀਆਂ ਪਾਰ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅੱਜ ਸਾਧਨ ਵੀ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਧਨ ਨਹੀਂ ਸਨ ਹੁੰਦੇ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਜੇ ਦੁਨੀਆਂ ਅਸੀਂ ਪਾਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪਾਸਿਓਂ ਚੱਲ ਕੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਪਹੁੰਚਣਾ ਇੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਅਮਰੀਕਾ ਜਾਣਾ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਘੁੰਮ ਕੇ ਵਾਪਸ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਆਉਣਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਚੱਕਰ ਲਗਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵਰਲਡ ਦੀ ਸੈਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਧਨ ਨੇ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਰੇ ਸਾਧਨ ਨੇ ਸਾਰੇ ਉਪਰਾਲੇ ਨੇ ਸਭ ਕੁਛ ਹੈ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਨਾ ਉਹਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸਾਧਨ ਦੱਸੋ ਕੀ ਤਰੀਕਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਘਰੋਂ ਕੀ ਮਿਲਿਆ ਤਰੀਕਾ ਕਿ ਇਸ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਾਰ ਕਰਨਾ ਭਵਸਾਗਰ ਤੋਂ ਪਾਰ ਹੋਣਾ ਕੀ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਇੱਕ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਤਰਾ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦਾ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਸੀ ਉਸ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਪਈ ਅੰਦਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਬੜਾ ਗਰੀਬ ਸੀ ਦਰਿੱਦਰ ਸੀ ਗਰੀਬੀ ਇੰਨੀ ਕੁ ਸੀ ਮੁਫਲਸੀ ਇੰਨੀ ਕੁ ਸੀ ਕਿ ਘਰ 'ਚ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਿਲਦੀ ਹੁਣ ਕੀ ਹੋਇਆ ਉਸ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਰੱਬ ਦੀ ਕਿ ਤੇਰੀ ਗਰੀਬੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿਹੜੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਰਸਤਾ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੇਰੀ ਗਰੀਬੀ ਕਿੱਦਾਂ ਦੂਰ ਹੋਵੇਗੀ ਉਹ ਗਰੀਬੀ ਦੂਰ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨੀ ਸੀ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਆਵਾਜ਼ ਕੀ ਆਈ ਕਿ ਤੇਰੀ ਗਰੀਬੀ ਦੂਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਮੈਂ ਰੱਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਦੱਸੋ ਜੀ ਹੁਕਮ ਕਰੋ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨੂੰ ਨਾ ਪੁੱਠ ਉਹਨੇ ਘਰ ਪੁੱਟਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਘਰ ਪੁੱਟਦੇ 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 ਉਹ 7 ਫੁੱਟ 10 ਫੁੱਟ 16 ਫੁੱਟ 15 ਫੁੱਟ ਉਹਨੇ ਪੁੱਟਿਆ ਪੁੱਟ ਕੇ ਥੱਲੇ ਦੇਖਿਆ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮਿਲਿਆ ਉਹਨੂੰ ਖਜ਼ਾਨਾ ਲੱਭਿਆ ਖਜ਼ਾਨਾ ਲੱਭ ਕੇ ਉਹਨੇ ਪੈਸੇ ਲਏ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਉਸੇ ਗਰੀਬੀ ਵਾਲੀ ਝੌਂਪੜੀ ਜਿੱਥੇ ਸੀ ਉਹਦੀ ਅੱਜ ਵੱਡਾ ਮਹਿਲ ਬਣਾ ਲਿਆ ਉਹਨੇ ਉੱਥੇ ਸਿਰਫ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ
ਜਗ੍ਹਾ ਪੁੱਟਣ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਗਰੀਬੀ ਵੀ ਮੁੱਕ ਗਈ, ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ। ਜੇ ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਕਰਾਂ, ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ, ਸਾਡੀ ਵੀ ਗਰੀਬੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਕੰਗਾਲ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਮਾਲੋ ਮਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਹੋਏ, ਅਸੀਂ ਕੰਗਾਲ ਹਾਂ ਧਰਮ ਵੱਲੋਂ, ਪੈਸੇ ਵੱਲੋਂ, ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਚਾਰ ਆ ਗਿਆ, ਪਰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਰੱਬ ਵੱਲੋਂ ਕੰਗਾਲ ਹੀ ਹੈ, ਰੱਬ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ, ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਕਦੀ ਕਦੀ ਪੁਰਾਣੇ ਪੁਰਾਣੇ ਜਨਮਾਂ ਦੇ ਕਦੀ ਕਦੀ ਪੁਰਬਲੇ ਸੰਸਕਾਰ ਕਦੀ ਕਦੀ ਖਿੱਚ ਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਸਾਨੂੰ ਸਤਸੰਗਾਂ 'ਤੇ, ਮੰਦਰਾਂ 'ਚ, ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ 'ਚ, ਕਦੀ ਕਦੀ, ਹਰ ਰੋਜ਼ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਵੀ ਕਦੀ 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 ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਜ਼ੋਰ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਚਲੋ ਚੱਲੀਏ, ਚਲੋ ਕੀਰਤਨ ਸੁਣੀਏ, ਚਲੋ ਭਗਤੀ ਕਰੀਏ, ਚਲੋ ਨਾਮ ਜਪੀਏ, ਕਦੀ ਕਦੀ, ਹਰ ਰੋਜ਼ ਨਹੀਂ, ਕਿਤੇ ਰੋਜ਼ ਰੋਜ਼ ਕਿਤੇ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਪਵੇ ਅਤੇ ਕਿਤੇ ਰੋਜ਼ ਰੋਜ਼ ਇਹ ਗੱਲ ਬਣੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਕਰਨਾ, ਗੱਲ ਹੀ ਬਣ ਜਾਵੇ। ਹੁਣ ਇਸ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕੀ ਤਰੀਕਾ ਕਿਹੜਾ। ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਹੈ, ਜ਼ਮੀਨ ਪੁੱਟ ਲੈ ਭਾਈ, ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਪੁੱਟ ਲਈ ਅਤੇ ਅਮੀਰ ਆਦਮੀ ਬਣ ਗਿਆ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਬਾਣੀ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ, ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਸੁਣਿਆ, ਮੈਂ ਵੀ ਸੁਣਿਆ, ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਦੇਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਗੋਤੇ ਖਾਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਢੂੰਡਣਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ, ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਲੱਭਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੇ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਫੋਲੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਫੋਲਾ ਫਲੀ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਕਦੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਖੋਜ ਕੀਤੀ? ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਕਦੀ ਝਾਂਤੀ ਮਾਰ ਕੇ, ਕਦੀ ਅਸੀਂ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ 2 ਮਿੰਟ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਚੌਂਕੜੀ ਮਾਰ ਕੇ ਕਿ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਚਲੋ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਰੱਬ ਮਿਲੇ, ਨਾ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਵੇ, ਚਲੋ ਕੁਛ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਸ਼ਾਂਤ ਤਾਂ ਹੋਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਨਾ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ। ਚੁੱਪ ਚਾਪ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਬੈਠੋ, ਬਸ ਇੱਕ ਹੋ ਕੇ ਬਹਿਣਾ, ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਹੋ ਕੇ ਸਮਾਧੀ ਲਗਾਉਣੀ, ਇੱਕ ਹੋ ਕੇ। ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਰੋਟੀ ਰੱਖ ਦਿਓ, ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਭੁੱਖ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਰੋਟੀ ਰੱਖ ਦਿਓ। ਜਿਹੜਾ ਭੁੱਖਾ ਆਦਮੀ ਹੋਵੇਗਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਰੋਟੀ ਦੀ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਵੇਖੋ ਕਿੱਦਾਂ ਖਾਂਦਾ। ਕਦੇ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇਗੀ ਰੋਟੀ ਖਾਣ ਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ, ਇਹਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਉਹ ਰੋਟੀ ਕਿੱਦਾਂ ਖਾਂਦਾ। ਔਰ ਜਿਹਨੂੰ ਭੁੱਖ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ, ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਥਾਲੀ ਸਜਾ ਕੇ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਸੋਨੇ ਪਦਾਰਥ ਰੱਖੇ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਵੇਖੋ ਕਿੱਦਾਂ ਖਾਂਦਾ। ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਖਾਣ ਦਾ ਫਰਕ ਹੋਵੇਗਾ। ਇੱਕ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਖਾਵੇਗਾ ਕਿ ਉਹ ਸਿਰਫ ਰੋਟੀ ਖਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਨੂੰ ਹੋਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਬਸ ਆਪਣਾ ਧਿਆਨ ਰੋਟੀ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਚੁੱਪ ਚਾਪ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਪਕੜਿਆ, ਰੋਟੀ ਨੂੰ ਬੜੇ ਸਵਾਦਾਂ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਧਿਆਨ ਪੂਰਾ ਖੁੱਭਿਆ ਹੋਇਆ, ਉਹਦਾ ਅੰਦਰ ਰੋਟੀ ਖਾਈ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਖਾਈ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਖਾਈ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਖਾਈ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੇਰੇ ਲਾਗੇ ਕੌਣ ਬੈਠਾ, ਕੌਣ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਘੁੰਮ ਰਿਹਾ। ਅਤੇ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਭੁੱਖ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ, ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਰੋਟੀ ਇੱਥੇ ਪਈ ਹੈ, ਰੋਟੀ ਤੂੰ ਖਾ, ਤਾਂ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੇ ਪਤਾ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਉਹਨੇ ਨਖਰੇ ਕਰਨੇ ਨੇ ਬੈਠ ਕੇ, ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਖ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਖ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹ ਸਾਡਾ ਹਾਲ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ, ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਕੀ, ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗੇ, ਔਰ ਭੁੱਖ ਲੱਗਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਪੰਚਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪਾਸ 2 ਗੁਰਮੁਖ ਆ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੈਠ ਕੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਕਥਾ ਸੁਣੀ, ਸਤਸੰਗ ਸੁਣਿਆ, ਦਰਬਾਰ ਲੱਗਾ ਸੀ, ਦੀਵਾਨ ਲੱਗਾ ਸੀ, ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਜਦੋਂ ਸੁਣੀਆਂ, ਉਸ ਵਕਤ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ, ਸਹੀ ਮਤਲਬ ਪਤਾ ਲੱਗਾ, ਮਨ 'ਚ ਚੋਟ ਵੱਜੀ, ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਚੋਟ ਖੁੱਭੀ, ਉਹ ਲੱਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਆਏ ਹਾਂ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਿਨ ਸਤਸੰਗ ਤੋਂ, ਬਿਨ ਕਥਾ ਤੋਂ, ਬਿਨਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਚੋਟ ਖਾਧੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਕਿਉਂ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ ਦੁਨੀਆ 'ਚ, ਪਰ ਕਿਉਂ ਆਏ ਹੋ, ਕਿਸ ਕਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਨਮ ਹੋਇਆ? ਮੈਂ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਾਂ ਕਿਉਂ ਆਏ ਹੋ ਦੁਨੀਆ 'ਚ, ਹਰ ਆਦਮੀ ਕਹੇਗਾ ਜੀ, ਕੋਈ ਕਹੇਗਾ ਰੋਟੀ ਕਮਾਉਣਾ ਆ, ਕੋਈ ਕਹੇਗਾ ਬੱਚੇ ਪਾਲਣਾ ਆ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਜੀ
ਵੱਡਾ ਬਣਨ ਆਇਆ, ਕੋਈ ਕਹੇਗਾ ਮੰਤਰੀ ਬਣਨ ਆਇਆ, ਕੋਈ ਕਹੇਗਾ ਸੰਤਰੀ ਬਣਨ ਆਇਆ, ਕੋਈ ਕਹੇਗਾ ਜੀ ਪਦ ਪ੍ਰਤਿਸ਼ਠਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਨ ਆਇਆ। ਬੜਿਆਂ ਦੇ ਖਾਬ ਨੇ। ਹਰ ਆਦਮੀ ਕੈਰੀਅਰ ਵਾਸਤੇ ਰੋਈ ਜਾਂਦਾ, ਮੇਰਾ ਕੈਰੀਅਰ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵਾਂ। ਕਿਸੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਉਹ ਕਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਆਇਆ ਹਾਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਰੱਬ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇਹਦਾ ਚਿੱਤ 'ਚ ਵੇਲਾ ਦਵਾਵੇ ਕੌਣ। ਉਹ ਦੋ ਗੁਰਮੁਖ ਪੰਚਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਸਤਸੰਗ 'ਚ ਬੈਠੇ ਸਨ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਕਥਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ, ਦੀਵਾਨ ਲੱਗਾ ਸੀ, ਕੀਰਤਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਕੀਰਤਨ ਚੱਲਦੇ ਚੱਲਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਮਨੁੱਖਾਂ ਨੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਉਸ ਦਿਨ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਇਹ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹਾਂ। ਇਹ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਮੁਕਾਮ ਕੀ ਹੈ, ਮਕਸਦ ਕੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਦਿਨ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਹੋਸ਼ ਮਿਲੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਅਰਥ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਖਰਾਬ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਸਤਸੰਗ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਮੁੱਲਾ ਜੀਵਨ ਨਹੀਂ ਖਰਾਬ ਕਰਨਾ। ਰਹਿਣ ਗਵਾਈ ਸੋਏ ਕੇ ਦਿਵਸ ਗਵਾਇਆ ਖਾਏ, ਹੀਰਾ ਜਨਮ ਅਮੋਲ ਹੈ ਕੌਡੀ ਬਦਲੇ ਜਾਏ। ਚੋਟ ਲੱਗ ਗਈ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਚੋਟ ਲੱਗੀ ਅਤੇ ਚੋਟ ਲੱਗਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਬੈਠ ਗਏ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਆਖਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਪੰਚਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੀ ਚੋਟ ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਲੱਗੀ। ਅੱਜ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਕਿਉਂ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਹੋਰ ਹੀ ਪਾਸੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਸੀ। ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ, ਸਾਡੇ ਮਨ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਸਾਡਾ ਧਿਆਨ ਰੱਬ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜੋੜਨ ਵਾਸਤੇ, ਕਿ ਰੱਬ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਜੁੜ ਜਾਵੇ, ਅਸੀਂ ਲੱਗ ਜਾਈਏ ਰੱਬ ਦੇ ਪਾਸੇ, ਤਾਂ ਕੋਈ ਐਸਾ ਨੁਕਤਾ, ਕੋਈ ਐਸੀ ਖੇਡ ਬਣਾਓ, ਕੋਈ ਐਸਾ ਰਸਤਾ ਦੱਸੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਮਾਰਗ 'ਤੇ ਚੱਲਣ ਲੱਗ ਪਈਏ, ਇਹ ਬਾਣੀ ਦੇ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਚੱਲਣ ਲੱਗ ਪਈਏ, ਨਾਮ ਦੇ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਚੱਲਣ ਲੱਗ ਪਈਏ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਪਤਾ ਕੀ ਕਿਹਾ? ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਇੱਕ ਬੜੀ ਸੁੰਦਰ ਗਾਥਾ ਹੈ। ਪੰਚਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਜਦੋਂ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਨਾ, ਪੰਚਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਉਹਨੂੰ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਮਝਾਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਸਨ। ਜਦੋਂ ਪੰਚਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਉਹ ਗੁਰੂ ਸਿੱਖ ਦੋ ਆਏ, ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਰਤ ਕੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਕੀ ਹੋ? ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ, ਘੋੜਿਆਂ ਦੇ ਵਪਾਰੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਜੇ ਘੋੜਿਆਂ ਦੇ ਵਪਾਰੀ ਹੋ ਤਾਂ ਘੋੜੇ ਰੱਖੇ ਹੋਣਗੇ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਰੱਖੇ ਨੇ, ਰੱਖਦੇ ਕਿੱਥੇ ਹੋ? ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸਤਬਲ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਅਸਤਬਲ ਹੈ, ਬਕਾਇਦਾ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਈ ਹੈ? ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂਜੀ, ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਈ ਹੈ। ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ? ਕਹਿੰਦੇ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਜੀ, ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਧਿਆਨ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਘੋੜੇ ਬਿਮਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ? ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂਜੀ ਜੀ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਬਿਮਾਰ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਹੀ ਹੈ, ਘੋੜੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਬਿਮਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਸ ਵਕਤ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਦਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਕਾੜਾ ਆਇਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਇੱਕ ਦਵਾਈ ਹੈ, ਉਸ ਕਾੜੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਠੀਕ ਹੈ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਾੜਾ ਹੈ, ਦਵਾਈ ਹੈ, ਘੋਲ ਕੇ ਪਿਲਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਕਿੱਦਾਂ ਪਿਲਾਉਂਦੇ ਹੋ? ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਦਿੰਦੇ ਹੋ? ਕਹਿੰਦੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਇੱਦਾਂ ਤਾਂ ਘੋੜੇ ਨਹੀਂ ਖਾਣਗੇ, ਘੋੜਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਣ ਦਾ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਹੈ, ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਘੋੜੇ ਛਕਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਦੇਣਾ, ਅਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ? ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੰਨਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਫਟਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਨਾ ਇੱਕ ਸੇਜ ਜੀ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਖਿੱਚ ਕੇ ਘੋੜੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲਗਾਮੋ, ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਬੰਨ ਦਿੰਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਘੋੜੇ ਨੇ ਖਿੱਚ ਕੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਮੂੰਹ ਰਾਹ ਉੱਤੇ ਕਰਕੇ ਉੱਥੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਔਰ ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਕੁੱਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਵਾਈ ਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਉੱਪਰ ਚੁੱਕ ਕੇ, ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦਵਾਈ ਪਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਾੜਾ ਪਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਤਾਂ ਘੋੜਾ ਠੀਕ ਹੁੰਦਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਛਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡਾ ਮਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਘੋੜਾ 4 ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, 2 ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਬੰਨ ਕੇ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਦਵਾਈ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਠੀਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਜਨਮਾਂ ਜਨਮਾਂ ਤੋਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਕੇ ਪਿਆ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਜਨਮਾਂ ਤੋਂ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਇਹ 4 ਦਿਨ ਦਾ ਬਿਮਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਮਨ ਜਨਮਾਂ ਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੈ। ਇਸ ਨੂੰ ਘੋੜੇ ਵਾਂਗਰ ਬੰਨ ਕੇ ਜੇ ਦਵਾਈ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਪਾਉਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੰਨਣਾ ਪੈਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਤਾਂ ਹੀ ਰੱਬ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਤੁਹਾਡੇ ਪੱਲੇ ਪੈਣੀ ਹੈ। ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ,
मजाक नहीं है। न्याणियां नू तुसी डंडे दे जोर दे उत्ते स्कूल भेज दे कि नहीं भेज दे? मावां भेज दियां नहीं भेज दियां? कौन सवेरे न्याणा उठ के जाना चाहता? हुण छुट्टियां पईयां ने, छुट्टियां तो बाद देखना 99% बच्चे रोंदे होयां स्कूल जाणगे, खुश होके कोई नहीं जाएगा। अच्छे अच्छे बच्चे भी मन में रोस प्रकट करते हैं, यार स्कूल जाना पैना, सवेरे उठना पैना, नहाना पैना। जे असी उन्हां बच्चियां नूं अनुशासन, अनुशासन मतलब डिसिपलीन सिखाने हाँ, तो असी क्यों नहीं डिसिपलीन सीखते? असी क्यों नहीं अमृत वेले उठ के बाणी जपते? क्यों नहीं असी नाम जपते उठ के? कदों असी अपने मन नूं बन्नांगे? कदों असी अपने शरीर नूं बन्नण योग बनांगे कि असी बन ला दीए कि नहीं ये तू काम करना ही करना? गल ही मुक जांदी। ये जबरदस्ती दे सौदे नहीं है कि तुसी परमात्मा जबरदस्ती दाखल करोगे, पर अपने आप नूं जबरदस्ती गंदगी दे विच्चों कढ के असी सफाई वाले पासे लैके जाना है। जबरदस्ती भी करनी पई अपने नाल, कोई तुहाडा जबरदस्ती नहीं कर सकता, पर असी अपने नाल जबरदस्ती तो कर ही सकते हाँ, अपने नाल जोर अजमैश तो कर ही सकते हाँ। कोई बाहरों ना करे, हुण मैं तुहानूं कहां जी मेरे को डंडा जी, मैं तुहानूं डंडे मारांगा जी, तुसी नाम नहीं जपोगे, भगती नहीं करोगे, ये तो बेकार दियां गल्लां नहीं, ये ठीक नहीं लगदियां। हाँ असी खुद नूं कह सकते हाँ, मना मैं तैनूं डंडे मारांगा। मैं अपने आप नूं कई बार कहना हुंदा, जो शीशे दे अगे खलोता हुंदा जदों मैं कई बार, तो मैं अपना चेहरा वेखदा तो मैं कहना वेख ओए मना, अपनी करतूतां अपने आप नूं कई बार बैठे हाँ, कभी सुते हाँ, अपने नाल गलबात करदा, मैं कहना नहीं, पाप कमाए ने, एक एक पाप का हिसाब देना पैना है, तो अज ही अपने आप नूं ठीक करांगे। तो जे असी अज तो असी ठीक करना शुरू करांगे अपने आप नूं, कल तक असी अपनी जित प्राप्त करांगे। मन जीते जग जीत, गुरु नानक देव जी महाराज जी का सफल वाक है। एवें नहीं दुनिया झुकदी, अपने आप नूं पहलां बुलंद करो किसी दुनिया वास्ते कायम करन तो पहलां। एक दिन की गल है, गुरु अर्जन देव जी महाराज जी की एक होर साखी सुनाना, मैंने होर चेते आ गए। गुरु महाराज जी को एक माता जी आए, माता जी ने बेनती की गुरु साहब नूं, क्योंकि गुरु अर्जन देव जी महाराज जी का महावाक है, मुख वाक है, तो मैं उन्हां दीआं ही कहानियां तुहानूं साखियां गुरु साहब दीआं मिठिया मिठिया जी तुहानूं सुना रहे। पंचम पातशाह जी दे अगे एक बीबी ने बेनती की माता जी ने, माता जी कहन लगे गुरु महाराज जी ये मेरा पुत्र गुड़ बहुत खाता, इन्ना गुड़ खाता मैं लका लका के रखदी हाँ गुड़ ये कोलों, चोरी छुपे लका लका के, पर गुड़ नहीं छड़ता, फड़ फड़ के खा लैंदा, जिथे भी लुकाउनी आ उतों कढ़दा खाई जांदा। कृपा करो इनू आखो कि गुड़ ना खावे। महाराज जी ने चुप चाप माता जी की गल सुनी, कहते ठीक है माता जी जाओ कोई नहीं। कुछ समा बीतिया, मैं लगता 15 दिन 20 दिन बीते, माता जी ने वेखिया, महाराज जी ने माता जी ने बुलाया, बुला के ते पुत्र नाल बैठा सी, ते पुत्र नू भी बुलाया, कहते इधर आ कक्का तू भी। माता जी कह लगे माता जी गुड़ खांदा तुहाडा पुत्र? माता जी कह लगे जी ये गुड़ ज़्यादा खाण लग पिया, क्योंकि पिछली बारी जो मैं थोनू बेनती की सी तुसी तो कुछ किया नहीं गुरु साहब, तो इन्हें क्या गुरु महाराज जी ने तो मैनू कुछ किया नहीं, तो गुड़ होर ज़्यादा खाण लग पिया। महाराज जी ने उस समय गुरु साहब ने माता जी नू आख्या, माता जी पुत्र जी नू मैं समझाउंदा, बुला के पुत्र नू समझाउंदे ने गुड़ ना खाया कर, गुड़ खाण दे नाल ज़्यादा गुड़ खावांगे नुकसान हुंदा, गुड़ छड़ दे। समझाया, पुत्र जी ने आख्या, बेनती की कि गुरु महाराज जी मैनू लगा तुसी पिछली बारी चुप हो गए, मैनू लगा कि तुसी गुड़ वास्ते मैनू मना नहीं कीता, तो मैं क्या मैं कम तो ठीक करदा। मैं माँ नूं भी कहा माँ कम तो मैं ठीक ही करदा, गुड़ खाना किहड़ा पाप है, महाराज जी ने भी मैनू मना नहीं कीता।
महाराज जी कहिंदे पुत्र मैं तैनू ताम मना नहीं किया कि मैं भी गुड़ खांदा सी उस वक्त, मैं तैनू किदां मना कर सकदा, जिहड़ी चीज मैं भी करदा मैं तैनू किदां कह सकदा कि तू ना कर। असी सारे दे सारे आप बंदे बनते नहीं, आप चंगे बनते नहीं, न्याणिया नू चंगे बनन दा एडा एडा वड्डा लैक्चर दिंदे आ, परिवार नू चंगे बनन दा एडा एडा वड्डा लैक्चर दिंदे आ, उह चीज़ नहीं बनदी। सच्चे आदमी नू सुच्चे आदमी नू कहण दी कोई लोड़ नहीं, तुसी अपने कर्म करने चालू कर दो चंगे चंगे। मेरी बेनती है कि तुसी अपने चंगे चंगे कम करने शुरू कर दवो, वेखो उहदा असर पूरे परिवार के उत्ते होगा, ना होगा तो मैं भी इतने बैठा तुम भी इतने बैठे। कहने की लोड़ है न्याणियों या परिवार को या बीबी को या भाई को या घर वाले कि तुम ये चंगे काम करो, ना किसी को कहने की लोड़ नहीं, आप चंगे बन के प्रतख प्रमाण दवो कि असी चंगे हाँ, सारा जग चंगा है। एक दिन की गल है, होर मैं थानू साखियां सुना। गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज जी सच्चे पातशाह सजे हुए ने। गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज जी चमकौर की गल है, चमकौर दे विच गुरु महाराज जी का सेवादार सिख दया सिंह भज के ते चमकौर की जंग विच बाबा अजीत सिंह जी का शरीर पिया होया, शहीद होए देने ना। दया सिंह जी भज के एक कपड़ा अपना परना फटाफट अपने शरीर विच्चों उन्होंने परना लाया, ला के ते फटाफट दौड़ लगे। उते होर भी गुरु सिख होर भी शहादत हुई हुई सी। दया सिंह जी भज के जदों जान लगे तो महाराज जी ने बाँह फड़ के पुछया, दया सिंह कित्थे चले आ? दया सिंह जी कहन लगे, सच्चे पातशाह कलगीधर होर तो इत्थे मैं संस्कार तो नहीं कर सकता किसी का भी, पर साहबजादा इदा मैं वेख नहीं सकता, मैं और उस शरीर नू उस सुंदर शरीर नू मैं कपड़े नाल ढक देवां। महाराज जी ने बाँह फड़ के खिच के कहा, जे तू सारियां लाशां दे शरीर नू ढक सकदा तां अजीत सिंह दे शरीर नू टकी नहीं तो ना टकी, आ जा वापस। एक कहानी की है जो रूल सारियां ते लागू होवे, जो सब मनन, जो सारियां दे उत्ते। अजकल दा जमाना की है, मैं भावें चंगा या नहीं चंगा मैं तेनू चंगा देखना चाहना, ये कम नहीं चंगे। मैं माड़ा, मैं छुप के पाप कर लेने ने, मैं छुप के शराब पी लेनी, मैं छुप के कंजरखाना कर लेना अंदर, तो बाहर निकल के लोगों को कहना तुम चंगे बन जाओ। एक कलयुग का भांडा फोड़ इनू कहिंदे ने, इनू सिस्टम ये ठीक नहीं है सिस्टम, कि असी छुप के कर्म करी जाइए माड़े तो जदों वारी आए दुनिया नू ठीक करने वास्ते तो दुनिया के सामने खड़े होके तो असी चंगे चंगे भाषण दिए, चंगे चंगे बन के विखाइए। तदे तो लोगों अजकल किसी की गल समझ नहीं पैंदी, तदे तो कोई धर्म का प्रचार कोई समझ नहीं पैंदा, धर्म का प्रचार है की है, कोई है प्रचार? असी चाहते की हैं दुनिया के विच, सानू पता ही नहीं कि दुनिया नू असी दुनिया नू बनाना की चाहते। महाराज जी अपने पुत्र दे नाल फरका प्रस्ती नहीं कर रहे, साहबजादे दे नाल कहिंदे ने जे तेरे कोल चादरा है फिर सारे शरीरां दे उत्ते चादरे पा दे, कल्ले उहदे ते ना चादरा पाई। सिद्धी जी गल है, आप ठीक होना हर बंदे नूं अलग अलग तरीके नाल परमात्मा मिलता है। एक मेरी बेनती है, आप जी जिन्हें भी सेवादार इत्थे बैठे हो, महापुरख बैठे हो, गुरु सिख बैठे हो, एक चीज़ जरूर याद रखना, किसी नूं भी एक रस्ते ते चल के परमात्मा नहीं मिलेगा। हर बंदे दी अपनी वखो वख कमाई है और वखो वख उहदे तरीके ने परमात्मा नूं पावन दे।
किसी नूं यकीन मनना इत्थे जिन्नी संगत बैठी है इत्थे हर बंदे नूं सत्संग चंगा लगे ये नहीं हो सकता। हर बंदे नूं बाणी जपन की ताकत मिली होवे ये भी नहीं हो सकता। हर बंदे नूं कीर्तन सुनन की ताकत मिली होवे ये भी नहीं हो सकता। हर बंदे नूं सेवा करन दा बल मिलिया होवे ये भी नहीं हो सकता। हर बंदे नूं मंदरां गुरुद्वारियां की शोभा मिली होवे ये भी नहीं हो सकता। हर बंदे नूं संत शरण मिली होवे ये भी नहीं हो सकता। की हो सकता है? जिन्नियां इत्थे रूहां असीं बैठियां वा इस रूहे जमीन दे उत्ते हर बंदे ने अपने अपने भव सागर नूं आप ही पार करना ये याद रख लेना। ये दुनिया पार करने वाली कहानियां नहीं हो रही कि जहाज की टिकट खरीदो तो दुनिया पार कर ली। ये शरीर नूं पार करना इत्थों लैके ये 6 फुट का शरीर है, किसी का 6 फुट का, किसी का 5 फुट का, किसी का 5.5 फुट का शरीर है। उन्हें अपने शरीर नूं पार करना, इस शरीर नूं पार करके तो उन्हें अकाल पुरख दे कोल पहुँचना, रब दे कोल पहुँचना। बस उन्हें तरीका लभना पै रहा कि मैं किद्दां पहुँचना। किसी नूं भगवान कृष्ण नाल प्यार है, किसी नूं गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज नाल प्यार है, किसी नूं राम नाल प्यार है, किसी नूं अल्लाह ताला नाल प्यार है, किसी नूं मुहब्बत ईसा मसीह दे नाल है, किसी नूं मुहब्बत मेरे धन गुरु नानक देव जी नाल है। हर एक नूं अपनी अपनी कहानी है। हर बंदे नूं अपनी आप दी समझ चाहीदी है कि मैं अपने आप नूं की ठीक करना है। तुहानूं पता तुहाडे विच रोग की ने, हर बंदे नूं पता है मेरे च कमजोरियां की ने, मेरियां गलतियां की ने, मैनू भी पता। जे तुसीं मैनू पुछो तेरे च गलती की है, जे मैनू भरी सभा च भी पुछोगे तो मैं थानू ये कहन नू बिल्कुल तैयार हाँ कि मेरे च कमी की है। मेरे च कमी ये है कि मैं हले तक भी पूरी तरह दे नाल संगत करना नहीं सीख सकिया, नहीं बंदा बन सकिया पूरी तरह दे नाल। एक कमी है मेरे च, मैं पूरी तरह बंदा नहीं बन सकिया, एक कमी है मेरे च। हले भी मैं माड़ा, और एक जगह तो माड़ा नहीं है, हजारा जगह तो माड़ा, अनेक माड़े कर्म किए जा रहे ने मेरे हथों। किद्दां कदी भी गुस्सा आ जाता, चंगा थोड़ी गुस्सा आना, ये अपना नुकसान करता। पता कदों अही जदों किसी वास्ते गुस्सा करते हैं, जे मैं तुहानू कहांगा कि ओ मैनू तुहाडे ते गुस्सा आया, मैनू तुहाडे ते गुस्सा जदों आया है पहला वह मेरा जिसम खराब करेगा, फिर तुहाडा घर खराब करेगा, फिर तुहाडे उत्ते चढ़ेगा। पहला वह मेरा घर खराब करेगा, शरीर इस शरीर नूं बर्बाद करेगा। असी सारे अपनियां गलतियां ठीक करन आए हैं। शरीर पक्षों ना अपने आप नूं कटखड़ा करो कि शरीर जी ठीक हो गया जी, एक जी परमात्मा की कृपा होगी, गुरु प्रसाद के नाल शरीर ठीक हो गया। शरीर तो ठीक हो जाना है, आत्मा ठीक कौन करेगा तो मन ठीक कौन करेगा? जाना तो असी रब दे घर च, इत्थे तो बैठे नहीं रहना, बैठे रहना इत्थे। दसो मैनू, नौ निद अमृत प्रभ का नाम, देही में इसका विश्राम। इस शरीर विच अमृत है, इस शरीर विच खजाना है, नाम दा खजाना है। और जिस बंदे नूं आवाज आई जा पुट अपनी जमीन तो कढ ला खजाना, तुसीं भी अपनी जमीन गहरी होके पुट लो, ध्यान मारो अपने अंदर, डंगाई च जाओ तो अपनी जमीन, ये जमीन ये रूहे जमीन है, इस नूं पुट के वेखो अपने अंदर खजाना कढ लो, जिन्ना खजाना कढ सकते। बैठो घंटा घंटा, दो दो घंटे बैठो, कमाई करो, करो वाहेगुरु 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 वाहेगुरु। अज नहीं, हफ्ते च नहीं, दो हफ्ते च नहीं, साल लग जाएगा, पर उस वाहेगुरु दे नाल जो तुहाडे अंदर खेड बनेगी, जो तुहाडे अंदर ताकत बनेगी, जो शक्ति बनेगी, मैं आप जी नूं एक बेनती करना चाहना, ना तो तुसी कदी वेखी होवेगी तो ना कदी सोची होवेगी, ऐसी खेड बन जाएगी, एडी जबरदस्त कृपा होवेगी आप जी दे उपर।
सिर्फ नाम जपन दे नाल, सिर्फ नाम जपन दे नाल। एवें थोड़ी बाणी दे विच जगह जगह तुक तुक दे विच महाराज जी बयान करते हैं बिन भागा सत्संग ना लभे। की गुरु साहब कहिंदे ने चौथी पातशाही बिन भागा सत्संग ना लभे। क्यों? भाग होवा गुरु संत मलाया प्रभ अबनासी घर मैं पाया। भाग की गल है, हुण भाग किदां होणगे? गुरु महाराज जी साडे भाग करम लेख दे बारे जो गल करते ने तो इन्ने दावे च करते ने कि अपने लेख लेख ना मिटे सखी रे, जो लिखिया करतार जो लिख के लैके आए हो उन्हें होना ही होना है, पर कृपा करवा के परमात्मा दे नाल इन्ना क मुहब्बत कर लो रब मजबूर हो के तुहाडे वापस लेख लिखण वास्ते तैयार हो जाए कि पुत्तर तू माड़े कर्म किए ते पुराने कर्मों के लेख लिख के आ गए, हुण तू चंगे कम किए ने तेरे मैं लेख बदल देना। वो लेख बदल देवे थोड़े सदे। सतगुरु मेरे कलम हथ तेरे तू सोने सोने लेख लिख दे। लेख लिखे जाते ने, वो वेखदा नहीं गुनेगार नू, लजपाल ते करम कमा देंदा। जेड़ा जेड़ा सच्चे दिलों करे आउन तौबा उहदे सुते लेख जगा देंदा। सुते हुए लेख भी जग जांदे ने। कदे शौक गरीबी दे शव करदा वह कदी गरीबां नू बदल देंदा। कदे शौक गरीबी दे शव करदा कदी शौक अमीरी दे बदल देंदा। कदी रोना दसदा है दलगीरां दा कदी रोना बादशाह नू भी पै जांदा, वड्डे वड्डे लोकां नू भी पैंदा, किन्नू नहीं पै सकदा। मैं आप जी नू इस कारण बेनती कर रहा, बड़े तरीके ने। एक दिन की गल है, मैनू गुरु हर राय जी महाराज जी की मैं थानू साखी सुना लगा। सतवीं पातशाही ये पहली पातशाही है जिन्होंने 14 साल की उम्र में गुरु गद्दी प्राप्त की। गुरु हरकृष्ण जी महाराज जी की उम्र मात्र 5 साल की सी, पर गुरु हरकृष्ण जी महाराज जी आप जी के पुत्र सन, साहबजादे सन, छोटे साहबजादे। परंतु इत्थे गल कर रहा मैं सतवीं पातशाही गुरु हर राय जी की होया। उस वक्त गुरु हर राय जी महाराज 14 साल की उम्र च गुरु गद्दी प्राप्त हुए, बाबा गुरु दित्ता जी दे साहबजादे सन। छेवीं पातशाही नूं प्यार आउंदा सी गुरु हर राय जी नूं वेख के, ते अपने नाल रखिया करदे सन। छेवीं पातशाही अपने तो दूर नहीं सी करदे, तरसदे सन न्याणियां नूं। जदों सियाणे बंदे अपने नाल रखदे ने, क्यों रखदे ने कि न्याणे तराशे जाण। तुहानूं पता मैनूं लोकी कहिंदे ने तुहाडी उम्र बड़ी जवान है, अकल तुहानूं बहुत है। मैनूं कई लोकी कहिंदे कि बड़ी छोटी उम्र है तुहाडी, सियाणियां सियाणियां गल्लां करदे हो, कारण की? मैं तुहानूं अज अपना भेद दसदा। मैं जदों छोटे हुंदियां च शुरुआत कीती ना, मैनूं ते 9 साल की उम्र च मैनूं इह रस्ता मिल गया सी तुहाडी सेवादारी दा। 9 साल तो बाद मैं बुजुर्ग आदमियों की संगत की, जवान आदमी की संगत नहीं की। उस तो बाद ही बुजुर्ग आदमी दे नाल अज मैनू बुजुर्गी इस जवान अवस्था विच तोहफे दे नाल मिल गई, एवें मिल गई, मुफ्त विच ही मिल गई। मेरा चित भी बुजुर्गों च लगता सी, मैं बुढ़िया च बिंदा सी और बुढ़िया नू नाल रखता ही अपने, हो गया बस। ये बदलाव है, संगति का बड़ा जबरदस्त असर पैंदा। संगत जो इंसान के उत्ते जो प्रभाव पैदा करती है कमाल हो जाती। मैं तुम दस संगत का बड़ा फर्क पैंदा। जे एहो ही तुसी माड़े संगत विच पै गए ताडे न्याणे गए, क्यों दुखी होंदे ने दुनिया? और साडे न्याणे जी संगत खराब जी शराबियां विच बहिंदे ने, वह स्मैक पीन वालियां दी संगत विच बहिंदे ने, वह गंदे कर्म करदी है, ये करदे ने, क्यों? संगति खराब हो गई, इंसान भी खराब हो गया। इंसान बुरा नहीं है, इंसान कदी बुरा नहीं होया, उहदी संगति बुरी है। जदों संगति अपनी बदल देवेगा
इंसान भी चंगा बन जाएगा। ये बड़ी कृपा है उस परमात्मा की। इन्हू कहिंदे लेख बदलना, मेरे लेख विच लिखे है कि मैं घरों बाहर निकलदा ते उत्थे देखदा वो जवान जवान मुंडे है मूँह च पाया तंबाकू बीड़ियां पाइया पचकारियां मारदे ने। ये मेरे भागां च लिखे है कि मैं उत्थे जन्म लैना जिथे मैं घर तो बाहर निकलना ते मैनू पचकारियां मारन वाले न्याणे वो तंबाकू खाने वाले वो बीड़ियां ते सिगरटां पीन वाले ते शराबा पीन वाले न्याणे मैनू उत्थे टकरने ने बाहर कोनिया कोनिया च मस्करियां करने वाले मजाक करने वाले हैं इहो जे बंदे मैनू टक्करने ने। यह मेरी किस्मत च लिखे जन्म हो गया। यह मैं तुहानू लेखा जोखा सुनवा रहा जदों घर तो मैं बाहर निकलिया इहो जी फौज मैनू अगे मिल गई माड़े लोग मिल गए। हुण मैं उन्हां बद्दियां तो बचना किदां? बचण वास्ते मैनू तलाश करनी पैणी है ऐसी संगत दी जिहड़ी मैनू इस संगत नाल ना जोड़े। एक ऐसी संगत विच मैं जावां जिथे कि मेरी सारी सोच ही बदल जावे। उन्नू कहिंदे ने मैं अपनी संगत बदल लई। करमां च लिखिया सी कि न्याणे घर बाहर निकलदे सार ही तैनू इहो जी मुष्टंडियां दी संगत मिलेगी, पर नहीं कीती उह संगत। मैं तोड़ के तो चीज़ ते मैं उन्हां संगतां विच बैठन लग पिया जिहड़ी संगत मैनू निरंकार नाल ते परमात्मा नाल जोड़न वालियां गल्लां करदी सी। कहानी बन गई, बस खेड बन गई, है कि नहीं? उदम करेंद्या जीव तू, बाणी दा फरमान है, उदम करेंद्या जीव तू कमाउंद्या सुख बुंज त्यौंद्या प्रभ मिल नानक उतरी चिंत। मेहनत करना सीखो। गुरु सिखा नूं जपजी साहब दे विच पंज खंड दसे ने गुरु नानक देव जी महाराज ने। पहला खंड केड़ा है? ज्ञान खंड, धर्म खंड, कर्म खंड। चौथा खंड केड़ा है? श्रम खंड। श्रम खंड केड़ा है? मेहनत खंड करने वाला। इनू संस्कृत का शब्द है श्रम। ये शर्म वो नहीं हैगी अभी कहने शर्म शर्म लका, नहीं वो शर्म वाली गल नहीं की इतने कि श्रम। जपजी साहब दे श्रम का शब्द आया, संस्कृत का शब्द है। उन्होंने कहते हैं मेहनत करनी। गुरु सिख मेहनत करने वाला होवे, मेहनती होवे, बैठ सके। जे कीर्तन हो रहा तो बैठ सके कीर्तन च, जे सेवा चल रही है लगातार सेवा कर सके, जे वो परमात्मा परमात्मा कर सके, तो जे रोटी कमानी होवे न्याणियां वास्ते अठ अठ घंटे दस दस घंटे बाहर जाके भी मेहनत कर सके, उन्हों दुख ना होवे, मेहनत कर सके, शरीर मेहनती होवे। श्रम खंड, फिर जिहड़े चार खंडा विच्चों जिहड़ा श्रम खंड है चौथी जगह ते है। फिर पंजवीं जगह ते केड़ी चीज़ है? सच खंड। बसे निरंकार, ये चार खंडा दी है। कहिंदे ज्ञानी होवे गुरु सिख ज्ञान ज्ञानवान होवे, अंधेरे च ना बैठा होवे, ज्ञानी अकल वाला होवे, ज्ञान उहदे पल्ले होवे। बुद्धू नहीं चाहिए, मूर्ख नहीं चाहिए। महाराज जी ते बाणी च इत्थों तक कह दिंदे ने जोर नाल, मूर्खा सिर मूर्ख है। जे मन्ने ना ही नाम, जे तू नाम नू नहीं मनदा तू मूर्ख नहीं, मूर्खां दा सरदार है। मूर्ख सिर मूर्ख है। जे मन्ने ना ही नाम, तू नाम नू नहीं मनदा, चल तू मूर्ख नहीं है, तू मूर्खां दा सरदार है। सीधी चोट है भाई, की कर लोगे? बेनती की है, ज्ञान खंड, धर्म खंड। धर्म का मतलब है रब का रस्ता, रब के रस्ते चलने वाला होना चाहिए बंदा, उन्हें रब का रस्ता दिखाई दे। इत्थे बैठिया भी ये छत ना दिखाई दे, इहदे पार होके पारदर्शी देखे मैं उपर जाना रब के घर च, उन्हें परमात्मा का रस्ता दिखाई दे, उन्हें छत ना दिखाई दे। एडी कृपा होवे उस बंदे ते, पारदर्शी। इत्थे बैठिया रब की गल हो, इत्थों जुड़िया रब ना दिल, ये छत्ता छुत्ता भी रोक नहीं सकदियाँ। सीधा कवे मेरा रब बैठा है, वो बंदा कवे छत हैगी है भाई कितने बैठा, वो कहना छत पार करके उपर बैठा है समान च। ये छत तो इतों तक है, किनिया छत्ता बना लोगे? छत के उपर भी छत है, तो छत के उपर भी छत है, पर जरा छत चीर के उपर देखो मेरा रब उपर बैठा।
पारदर्शी। कृष्ण महाराज जी ने अर्जुन नु समझाया, अर्जुन दुनिया में बड़ी बड़ी तरह के लोग हैं, अलग अलग लोग रहते हैं संसार में। अर्जुन को कहते हैं अर्जुन उन लोगों में मोहब्बत चलती है। पहला मोहब्बत होती है पदार्थवादी। पदार्थवादी होते हैं जो पदार्थों से मोहब्बत करते हैं। पदार्थ मोहब्बत क्या है? कपड़िया ना मोहब्बत करनी, मैंने कपड़े चाहिए ने, कपड़िया वास्ते पागल ने, उन्होंने रोज शॉपिंग करन जाना। ये कृष्ण महाराज जी बात कर रहे हैं, उनको रोज अच्छे अच्छे कपड़े चाहिए, उनको रोज अच्छी अच्छी चीजें चाहिए, सोना चांदी चाहिए है, हवस है। वो बोले हवस में है, पदार्थवादी है, पदार्थ चाहिए, उनकी मोहब्बत पदार्थों से है। अर्जुन वो भी पदार्थों से मोहब्बत करते हैं। एक दूसरी किस्म है, वो व्यक्तियों से मोहब्बत करते हैं, इंसानों से मोहब्बत करते हैं। की चाहिए जी? मैं जी, मैं अपने परिवार तो बिना नहीं रह सकता, मैनू मोच पिया, मैं ये नहीं कर सकता, चाचे ताए भैन भरा दोस्त मित्र माँ बाप इन्हों चो नहीं निकलता बंदा। पर जदों वेख लो जी, मैनू चिंता जी मेरे न्याणे की, जदों मैनू चिंता जी मेरे बापू की, जदों मैनू चिंता जी मेरी बेबे की, जदों चिंता जी मैनू बीबी की, जदों मैनू चिंता जी मेरी वोटी की। अरे भाई तेनू चिंता इन्नी सारी हैगी है न्याणे की माँ की प्यो की, जिन्हें इन्ना कुछ बनाता वो चिंता कदों करेगा? जिन्हें तेनू बेबे देती बापू देता माता देती घरवाली देती न्याणे देते ओदी चिंता कदों करेगा? कदों करेगा ओदी चिंता? सब कोल बैठन का समा है। मैं वोटी को बहना, मैं मशूका दे कोल बहना, मैं प्रेमिका दे कोल बहना, मैं प्रेमी दे कोल बहना है, मैं टीवी दे अगे बहना, मैं न्यूज़पेपर दे अगे बहना, सारी दुनिया दे अगे मैं बहना, दुकाना ते बहना, मस्करियां करने वास्ते दोस्तों मित्रां दे विच बहना। कदों रब दे विच जाके बैठेगा? रब दे भी नाल कदों बैठेगा? कदों बाणी नाल बैठेगा? कदों परमात्मा नाल बैठेगा? कदों गुरु नाल बैठेगा? कदों? गल ही नहीं हैगी। इत्थे फड़िया जांदा इंसान हले कमजोर है। कृष्ण महाराज जी ने अर्जुन को कहा, अर्जुन एक लोग होते हैं पदार्थवादी, पदार्थों के पीछे पागल हैं, एक लोग होते हैं इंसानवादी, व्यक्तिवाद, व्यक्तियों के पीछे पागल हैं, दोस्त दुनिया के लिए पागल हैं, इंसानों के पीछे इंसान पागल है। एक तीसरी तदात भी है, वो कौन सी तदात है? प्रभु से पूछा अर्जुन ने, बोले वो किस्म है परमात्मावादी, वो किस्म है भागवत प्रेम, वो मेरे से प्रेम करने वाले लोग होते हैं। वो कोई कोई होता है भागवत प्रेम, भगवान से प्रेम करने वाले लोग, वो हर एक में भगवान ढूंढना चाहते हैं। वो माँ को भी कहते हैं, माँ तू माँ इसलिए है कि तेरे में भगवान बैठा हुआ है। देखो माँ की भी पूजा भगवान करके करते हैं। और पत्नी को भी कहते हैं कि पत्नी तू देवी है, तेरे में भी परमात्मा मुझे दिख रहा है, तू अकेली नहीं है, तेरे अंदर मुझे देवी दिख रही है, तेरे अंदर माँ भगवती के दर्शन हो रहे हैं, है ना? बच्चों भी कहते हैं बच्चों रब बैठा, वाहेगुरु बैठा, इन्हों इदा के लोग ने, हर चीज में रब दिस रहे हैं। जिथे बहते ने रब दियां गल्लां करते हैं, वह कहें रब है, बस सब कुछ परमात्मा है। इदा के लोग, ये लोग तुहानू बनना है। ये भगवान कृष्ण ने अर्जुन नू समझाया कि भागवत प्रेम जिस दिन आपके जीवन से फूट पड़ेगा, जिस दिन निकल पड़ेगा, उस दिन मुझे पूरी तरह से आप देख सकोगे। ये भगवान कृष्ण कहते हैं, मैं दिखने लगूंगा उन लोगों को जिनको मुझसे सीधी मोहब्बत हो जाएगी। आप सीधी मोहब्बत करो ईश्वर को, मोहब्बत इस तरह ना करो कुछ चाहिए, इस तरह मोहब्बत करो प्रभु तू चाहिए सानू। की कहना है? की कहना तुसा? तुसी चाहिए हो प्रभु सानू, सानू तुहाड़ी लोड़ है, सानू तुहाड़े कोलो चीजा नहीं चाहिए, सानू तुसी चाहिए, हम आपको चाहते हैं। नहीं उठते हाथ अब इस दुआ के बाद, मैं तुझसे तुझी को मांगता हूं, मैं तुझसे तुझी को मांगता हूं। ये हाथ
मैं तेरे अगे उठाता हूं। बस ये आप समझ लीजिए, आपकी किस्मत में परमात्मा हो सकता है, आपके पास भी आया हो, आपके पास भी हो, पर आपकी गलतियां दे नाल, अपनिया भुलां दे नाल तुसी नहीं उन्हें प्रगट कर सके, अपने विच चला गया। और तुहाडे नाल बैठा होया बंदा मैं तुहानू वेख के देखो परमात्मा परमात्मा करन लग पिया, वेख लो कृपा हो गई। गुरु हर राय जी महाराज जी की मैं तुहानू साखी सुना रहा सी। गुरु हर राय जी महाराज जी ने छेवीं पातशाही ने आदेश किया, जदों गुरु गद्दी बख्शिश की तो आदेश किया अपने शस्त्र जरूर रखने ने, तो 2200 घोड़े की असवारी नाल चलती सी महाराज जी दे। सतवीं पातशाही ने आदेश किया कि तुसीं शिकार भी करना है, पर शिकार इस तरीके नाल करना है कि किसी शिकार नू मारना नहीं। हुण हैरानी दी गल है, शिकार करन भेजना है तो शिकार मरे ना, ये तो बड़ी विचित्र गल है। शिकार मारना नहीं, शिकार करन चलो। गुरु महाराज जी शिकार खेडदे सन पर शिकार मारना नहीं, ये आदेश सी हर गुरु सिख नू। फिर गुरु महाराज जी ने हुक्म मन्निया, पालना की, तो शिकार की करते सन, शिकार पकड़ लेंदे सन, फड़ना सी, वो बहादुरी दिखानी है अपनी, बस ताकत दिखानी, जोर दिखाना, शिकार नू पकड़ना। पकड़ के एक रख रखी हुई सी, एक ना बाड़ा बनाया था सी बहुत वड्डा, उत्थे फिर उस जंगली जानवर नू पकड़ के लै आंदे सन, उत्थे छड़ देंदे सन। ये हुक्म सी, आप जी नू कोई हुक्म करे सानू तो पहले ही समझ नहीं पैनी, अही कहना जी शिकार करन भेज रहे हो तो कहते हो मारना नहीं, अकल नहीं कम करनी, बुद्धि नहीं कम करनी, कि किदा हो सकता। महाराज जी ने बुद्धि ये वरती, शिकार नहीं करना मतलब पकड़ के शिकार नू ते रख विच पा देना, रख बनाई सी प्रॉपर, ये हुक्म है, भाणा मन्ने। आप जी साडे वास्ते सारिआं वास्ते कोई ना कोई वक्खो वक्ख उपदेश ने, तौर तरीके ने, सानू नहीं समझ पैंदी की करोगे। चलो अज मैं बेनती करना चाहना, अगर आप जी ने इत्थे आके थोड़ा जिहा समां रब रब करन विच कढ़िया कि तुसी परमात्मा दे वास्ते इत्थे बैठे हो थोड़ी देर वास्ते, तो बड़ी खुशी दी गल है। इस खुशी नू होर वड्डी खुशी बनाओ और रब नू याद करो। केवल इत्थे ना करो, संगत दा बड़ा असर हुंदा, संगत दी बड़ी ताकत। गुरु नानक देव जी महाराज जी नू मैनू गल याद आ गई दोबारा, चलो मैं कह दिना आप जी नू, बेनती कर दिना। गुरु नानक देव जी महाराज जी बहुत दुनिया थां थां जाया करते सन, उन्होंने पैदल चल के 82,000 मील सफर तय किया पैदल। जिथे जिथे भी जाते सन गुरु महाराज जी, तो गुरु महाराज जी की करते सन, उत्थे संगतां नू बिठा के कीर्तन सिखाना, नाम जपाउणा, भगती करवाउणी, परमात्मा नाल जोड़ना। संगतां मुड़ के कहिंदियां हुंदियां सन गुरु महाराज जी नूं कि गुरु साहब जदों जाण लगदे सन, गुरु साहब किते 4 दिन रहना, किते 5 दिन रहना, किते 10 दिन रहना, किते महीना खंड रहना, ते उस वक्त परत के ते वापस आउणा नहीं सी। उदों इह ते है नहीं सी कि महाराज जी परत के उस शहर विच वापस आ जाण, नहीं, एक शहर तो लंघ गए गां ते गां लंघ गए। उस शहर दे लोकां ने बेनती करनी इकट्ठे हो के कि महाराज जी आप जी सानू रब नाल जोड़ के जा रहे हो। कुछ लोगों ने रोना भी, कुछ लोगों ने दुखी भी होना, बेनती करनी आप जी सानू छड़ के जा रहे हो, हुण सानू किदे सहारे ते छड़ के जा रहे हो, हुक्म करो असी तुहाडे बाद की करिया करिए। महाराज जी ने उन्होंने उपदेश दिता, कहिंदे अपने शहरां दे विच, अपने पिंडां दे विच धर्मशाला खोलो, धर्मशाला बनाओ, धर्मशाल बना के जी रात नू या दिन दे वेले किसी वक्त भी कट्ठे होया करो, एक पिंड दे जी सारे कट्ठे होया करो, जिहड़े सियाने सियाने लोग ने उत्थे बैठ के सारे बंदे रब दियां गल्लां करिया करो। जो मैं तुहानू गल्लां समझा के गया वा, ये गल्लां याद रखनिया पैनिया ने, इन्हां याद करन वास्ते तुहानू होमवर्क करना पवेगा रोज़ रोज़, मतलब कि
घर उथे रोज बैठ के नित नेम जिन्हों कहने रोज रोज परमात्मा दीयां गल्लां करनियां पैणियां ने। एक दिन नन्हे ये जिहड़ा सत्संग है मैं तो करके चला गया, तुसीं भी सुन छड़िया, मैं भी सुन छड़िया, तुसीं भी सुन छड़िया, इहदा असर हुण हो गया ते बाद चों बाहर जाके फिर खत्म हो जाणा। इहते तुहानूं आपणे आप दी जोत जगाणी पैणी है, अपने अंदर ज्वाला, अपने अंदर ताकत पैदा करनी पैनी कि असी जोत जगा लीए, असी कितने अपने आप को खड़ा कर लीए। घर भी जाइए तो रंग ना उतरे, इस नाम का शब्द का सत्संग का रंग ना उतरे, ये संगत का असर है। तदे करके गुरु नानक देव जी महाराज ने हुक्म दिता, रोज संगत करिया करो, रोज संगत विच बैठो। जे तुसी घर विच भी बहना है, अपने घर के जियां नूं बिठाओ, अपनी पत्नी नूं बिठाओ, अपनी माता नूं बिठाओ, पिता नूं बिठाओ, परिवार नूं बिठाओ, इस च किहदी शर्म है। जे असी दुनिया दीयां निंदा चुगलियां कर सकते हैं अपने परिवार नाल बैठ के, तो रब दीयां गल्लां क्यों नहीं कर सकते उस परिवार नाल बैठ के? दसो मैनूं, उही परिवार है, मखौल करदे हो, मजाक करते हो, एक दूजे की निंदा करते हो, चुगलियां करते हो, तो की असी परमात्मा की गल घर च नहीं कर सकते? करोगे तो आएगी। बस सीधी जी गल शुरू करो, अज जाओ घर च, एक रीत बनाओ, एक तरीका बनाओ, घर वालों को कहो ये मजाक नहीं है। मेरी हाथ जोड़ के बेनती, एक साधु तुहानू की दे सकता, हाथ जोड़ के यही बेनती करदा, सच्चे तरीके दे नाल चरणा च बेनती करदा सचे पातशाह का ध्यान करके, कुछ ना आवे फिर भी किसी न कोई गलबात आएगी। जे नहीं आवे तो सत्संग ही ला लो, घर में सत्संग होएगा सत्संग ला लो, कोई सुन लो सारे कट्ठे बैठ के, ध्यान तो परमात्मा वल होगा। हौली हौली चोट लगेगी, हौली हौली मन परमात्मा वल जाएगा, ध्यान दुनिया वालों टुटेगा, परमात्मा का ध्यान होगा, आप ही परमात्मा गल बना देगा थोड़ी। बेनती है बस, बाकी तुहाडी अपनी इच्छा है। सो नानक नाम चढ़दी कला, तेरे पाणे सरबत दा भला।